الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم ہم لا الہ الا اللہ کی کھڑی دعوت کو پیش کرتے ہیں ہم توحید کے کھڑے عقیدے کو پیش کرتے ہیں ہم قبروں کی پوجا سے منع کرتے ہیں امام پرستی سے منع کرتے ہیں پیر پرستی سے منع کرتے ہیں ایسی اندھی تقلید سے منع کرتے ہیں جس میں قرآن و حدیث کے دلائل کو بھی اس لیے ٹھوکر مار دی جائے کہ ہمارے امام کے قول کے خلاف ہے یہ پرانا اعتراض کہ اہل الحدیث یہ انگریز کی پیداوار ہے ہم بھی حقیقت سے آپ کو آشناس کروائیں کہ اصل میں انگریزوں کے وفادار ہیں کون اب سوچئے اہل حدیثوں کو انگریزوں کی پیداوار کہنے والے خود انگریزوں کے کتنے بڑے وفادار ہیں کہ خضر علیہ السلام کے بارے میں بھی قوم کو یہ عقیدہ دیا کہ خضر نے کفار کی مدد کی مسلمانوں کے خلاف ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا مگر جو شخص ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد رسول کی مخالفت کرے اور مومنوں کی راہ کو چھوڑ کر اور راہ اختیار کرے تو ہم اسے ادھر ہی پھیر دیتے ہیں جدھر کا اس نے رخ کیا ہے پھر ہم اسے جہنم میں جھونکیں گے جو بدترین ٹھکانہ ہے حدیث ہے ہم یہ عزم ہے ہمارا درس کتاب و سنت سب کو پڑھائیں گے ہم ایثاری اور اخوت سب کو سکھائیں گے ہم ایثاری اور اخوت سب کو سکھائیں گے ہم جی جان سے ہے ہم کو جی جان سے ہے ہم کو خدمت یہی گوارا اہل حدیث ان الحمد للہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا لا الہ الا اللہ کی دعوت غیر اللہ کے در پہ جھکی ہوئی پیشانیوں کو اٹھا کر سچے خالق و مالک کے سامنے جھکانے کی دعوت یہ وہ عظیم دعوت ہے جو ہر دور کے نبی اپنی امت کو دیا کرتے تھے ہر دور کے نبی نے اپنی قوم کو یہی پیغام دیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اللہ کے علاوہ تمہارے لیے کوئی معبود برحق نہیں انبیاء کی یہ دعوت سن کر
بتوں کے پجاری، غیر اللہ کے در کی خاک چھاننے والے، وہ مردوں سے اپنا تعلق توڑ کر ایک سچے الہ سے جوڑا کرتے تھے۔ مشرک اس دور کا ہو یا مشرک اس دور کا ہو، جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا پیغام عام ہو رہا ہے، لوگ اس توحید کے سچے عقیدے کے ساتھ جڑ رہے ہیں، اس کو اپنی دکانداری بند ہوتی بھی نظر آتی ہے، اس کو اپنا کھانے پینے کا سسٹم بند ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ دلائل کے میدان میں وہ گفتگو نہیں کر سکتا، تو پھر ایسے القابات سے نوازتا ہے اہل ایمان اور اہل توحید کو جس سے وہ بری ہوتے ہیں۔ سمیمہ رضی اللہ عنہ ورضا اہل مکہ کے پاس آئے مسلمان ہونے کے بعد، تو انہوں نے یہی آواز لگائی، سمیمہ تم صحابی ہو گئے ہو، آبا و اجداد کے دین کو چھوڑ دیا ہے، جو تمہارے بڑے کیا کرتے تھے تم نے اس سے اپنی گردن کو موڑ لیا ہے۔ اور انہوں نے کہا تھا، نہیں اللہ کی قسم میں صحابی نہیں ہوا، بلکہ میں تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے سچے دین پر چلنے والا بنا ہوں۔ دوسرے معنوں میں یوں کہا جائے کہ مجھے سمجھ ہی آج آئی ہے میرا خالق کون ہے، مالک کون ہے، کس کی عبادت کی جائے۔ وہی وطیرہ جو اس دور کے مردہ پرستوں کا تھا، آج کے قبر پرستوں کا، امام پرستوں کا، پیر پرستوں کا وہی وطیرہ ہے۔ اگر کوئی راہ حق کا راہی بن جائے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی سچی دعوت کو اپنے سینے سے لگا لے، ہر عمل کے لیے دلیل اللہ کی کتاب اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے لینے لگ جائے، اس کے دلائل کا جواب تو نہیں رکھتے، ایک لفظ کا اضافہ کر دیتے ہیں، اے وہابی ہو گیا ہے، یہ وہابی کیا ہے کا جو بابا جی کرتے تھے اب یہ نہیں کرتا، جو بزرگ کیا کرتے تھے یہ اس دین سے منہ موڑ چکا ہے۔ جب ان کو سچی دعوت لا الہ الا اللہ کی پہنچتی ہے، جن کو تم پوچھ رہے ہو، جن کی قبروں کا طواف تم کر رہے ہو، جس کو غوث اعظم تم سمجھ رہے ہو، جن کے دروں پہ آ کے ماتھوں کو ٹیک کے بیماریوں سے شفا سمجھتے ہو۔ اشرف علی تھانوی صاحب لکھتے ہیں ارواح ثلاثہ میں، نانوتوا شریف کے اندر بخار ہو گیا، بخار کی وبا ہی پھیل گئی، یہ وبا اتنی چلی اچانک کسی نے بابا جی کی قبر سے مٹی لے کر چاٹ لی، مٹی چاٹنے کی دیر تھی کہ وہ بخار اتر گیا، پورے علاقے میں مشہور ہو گیا جس کو بخار ہوئے وہ بابا جی کی قبر کی مٹی چاٹ لے۔ ان کے بیٹے کہتے ہیں میں مٹی ڈلواتا، گھنٹوں کے اندر مٹی کی ٹرالی ختم ہو جاتی، میں پھر مٹی ڈلواتا، پھر لوگ چاٹنا شروع کر دیتے۔ یہ ذرا تیز مزاج کے تھے، ابا جان کی قبر پہ آ کے کہنے لگے آپ کی کرامت ہو گئی، ہماری مصیبت ہو گئی، یاد رکھو آج کے بعد تمہاری قبر کی مٹی چاٹنے سے اگر کسی کا بخار اترا، ننگے پڑے رہو گے، مٹی نہیں ڈالیں گے۔ اتنا کہنا تھا، پہلے چونڈی نال کام چل جاتا سی، پھر لوگوں نے کلو کلو بھی کھادی، کسی کا فائدہ نہ ہوا، دوبارہ مشہور ہو گیا، پہلے بخار اترتا تھا اب نہیں اترتا۔ جب ان کو دلیل دی جائے
कब्र की मट्टी चाट कर शिफा की उम्मीद रखने वालों, ये तो मुर्दा है। ये जब मरा था इस्तंजा नहीं कर सका था, ये अपना गुसल खुद नहीं कर सका था, ये चार कंधों का मोहताज होकर कब्रिस्तान तक गया था, ये अपने कदमों पे चलकर कब्रिस्तान तक पहुंच ना सका था, ये कब्र में उतरने के लिए लोगों का मोहताज था, इसने कब्र में दफन होने के बाद शिफा देने की दुकान कैसे खोल ली? दलील दी जाए इनके इस बदअकीदगी के खिलाफ, उसका जवाब तो नहीं पाते और अपनी जुबान से ऐलान कर देते हैं ये अभी चार दिनों की पैदावार है, ये अंग्रेजों के दौर से चले हैं, ये वहाबी हैं, ये ला मजहब हैं, ये गैर मुकल्लद हैं, इनका इजाद करने वाला अंग्रेज है। आइए हम आपको बताते हैं हम हैं कौन, हमारा तारुफ क्या है, हमारी पहचान क्या है, हम किसको पूजते हैं, किसके तरीके पे पूजते हैं, हम किसको मानते हैं। हम अहलु सुन्ना वल जमा हैं, हम अहलुल हदीस हैं, हम उतने ही पुराने हैं जितना इस्लाम पुराना है। हमारे एक हाथ में रब का कलाम है, एक हाथ में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। हम इबादत रब की करते हैं, पूजा रब की करते हैं, पूजा करने का तरीका मदीने वाले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से लेते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे लिए कुरान और हदीस की तालीमात हर्फ आखिर है। हम दीन इस्लाम को वैसे समझते हैं जैसे मोहम्मद करीम ने अपने अस्हाबे किराम को समझाया। हम सलफ सालहीन के मानने वाले, उनके मनहज पे चलने वाले। हमारे लिए दलील अर्श वाले का कुरान, मदीने वाले मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। हम अपने आप को किसी शख्सियत के कौल पर गर्दन झुकाने के लिए ऐसे तैयार नहीं करते कि अगर उसका कौल उसका फेल अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों से टकराए, हम फिर भी ये कहें जी बात तो ठीक है, हदीस तो ठीक है, पर हमारे मजहब में नहीं है। हम कुरान की आयत सुनकर फिर ये नहीं कहते जैसे असूल करखी के राइटर ने लिखा, कुरान की आयत हमारे इमाम के कौल के खिलाफ आए, तावील करने की कोशिश करेंगे, अगर ना कर सकेंगे तो कह देंगे ये आयत मनसूख है। हम ये नहीं कहते। हमारा ईमान और अकीदा क्या है, हमारी सोच और मनहज क्या है, हमारे सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस आ जाए, दुनिया उससे टकराने के लिए खड़ी हो जाए। कायनात के हर आदमी से टक्कर ले सकते हैं, मोहम्मद मुस्तफा की हदीस को नहीं छोड़ सकते। हमने किसी को अपने लिए इस मकाम पे फाइस नहीं किया जिस मकाम पर मोहम्मद रसूलुल्लाह को अर्श वाले रब ने किया है। जो इसके पीछे चला वो अल्लाह की इत्तबा करने वाला, इबादत करने वाला है, और जो मुस्तफा को छोड़ देता है वो रब की जन्नत को छोड़ देता है। हमें अंग्रेज की औलाद कहने वालों, ला मजहब कहने वालों, हम वाकई तुम्हारे अकीदे के मुताबिक ला मजहब हैं, क्योंकि मजहब मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद हमने नए मजहब को इजाद नहीं किया। तुमने तो बस्तियों के नाम पे मजहब बनाए, तुमने हस्तियों के नाम पे मजहब बनाए, तुमने कुरान और हदीस के दलाइल सुनने के बाद फिर कहा हदीस तो ठीक है लेकिन हमारे इमाम का कौल ये नहीं है जो ये हदीस कह रही है। हदीस को छोड़ा जा सकता है, इमाम की अंधी तकलीद को नहीं छोड़ा जा सकता। रब्बे मोहम्मद की कसम, हम कायनात के हर आदमी की बात को ठोकर मार सकते हैं, फातिमा के बाबा की किसी बात को नहीं झुठला सकते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
मसाइल व अहकाम को समझने में हम पाबंद हैं उस फहम के जो फहम असहाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह का था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई पूछने वाला पूछ सकता है आपकी इब्तदा कब से हुई है, हम उसको जवाब में कहेंगे जितना पुराना इस्लाम है, जितना पुराना कुरान और हदीस है, उतना ही पुराने अहलुस सुन्ना है, अहलुल हदीस है। हम कुरान और हदीस पे अमल करने वाले, कुरान और हदीस की दावत देने वाले, कुरान और हदीस की तरफ बुलाने वाले, ये वतीरा रहा है अहले शिर्क का। दलाइल के मैदान में जब इनकी गोद खाली हो जाती है फिर ये नित नए अलकाबात से पुकारते हैं, नित नए ताने लगाते हैं और कहते हैं जी आप नहीं समझते, अहलुल हदीस की मजलिसों में ना जाया करो, इनकी बातें ना सुना करो, इनके प्रोग्राम अटेंड ना किया करो। क्यों? ये अंग्रेज की पैदावार है। हम कहते हैं आज के दौर के मुशरिक का भी यही हाल है जो मक्का के मुशरिक का था, वो भी कहा करते थे मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास न जाया करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक आने वाला आया था, अबू जहल की पार्टी ने मक्के से निकल के उसका इस्तकबाल किया था और कहा था हमारे यहां एक शख्स जिसका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके पास ना बैठना, उनकी बात ना सुनना। क्यों? जो उनकी सुनता है उन्हीं का हो जाता है। उसने मक्के में दाखिल होने से पहले रुई अपने कानों में डाली थी कि कहीं गली में चलते हुए आवाज कान में ना पड़ जाए, और हरम में आया था, मुस्तफा अलैहि सलाम को देखा था, कहा मेरे दिल में आया पूछूं तो सही कहते क्या है, मुझे तो कहा गया ये शायर है और मैं भी शायर हूं, अगर इनका कलाम शेर व शायरी हुआ तो मैं कह दूंगा ये तो शेर है, सुनूं तो सही कहते क्या है। मैं पास आया उनके बैठा, पूछा क्या पैगाम देते हो, मुस्तफा अलैहि सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कुरान हकीम की ये आयत तलावत फरमाई ये सूरत इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अब्तर। कहा ये अल्फाज मेरे पर्दा समाअत से टकराए, बेइख्तियार सुबान हरकत में आई कि ये कलाम किसी आदमी का कलाम हो ही नहीं सकता। आज यही आवाज़ा लोगों पे लगाया जाता है अहले हदीसों के पास ना जाना, ये अपने आप को अहले सुन्ना कहलाते हैं और ये असली अहले सुन्नत है, इनका कलाम ना सुनना, इनकी मजलिसों में ना बैठना। क्यों? उसके पीछे कहानी क्या है? वो इसलिए कि इनके हाथ में अर्श वाले का कलाम और मदीने वाले का फरमान है। ये किसी को लसूड़ी शाह की तरफ नहीं बुलाते, ये किसी को बरेली और देवबंद की तरफ नहीं बुलाते, ये किसी को कामावाली सरकार की तरफ नहीं बुलाते, ये कहते हैं लोगों रब ने पैदा किया है, रब ने जिंदगी दी है, रब ने इज्जत दी है, रब ने सेहत दी है, गर्दन जब झुकानी हो रब के सामने झुकाया करो, सुन्नत जब भी लेनी है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की लिया करो। इस खरी दावत से डरते हुए, इस सच्ची दावत से डरते हुए लोगों को मना किया जाता है कि इनके पास ना बैठना। आइए ये पुराना एतराज के अहलुल हदीस ये अंग्रेज की पैदावार हैं, हम भी हकीकत से आपको आशनास करवाएं कि असल में अंग्रेजों के वफादार हैं कौन, अंग्रेजी हुकूमत की दोस्तियों के दम भरने वाले हैं कौन। ये हमारे हाथ में सवान कासमी, जिसके राइटर सैयद मुनाजर अहसन गेलानी, इसका हिस्सा दोम सफा नंबर 103, इस पर लिखते हैं सुनिए जरा वाकया और फिर फैसला कीजिए, मैं तो आपके सामने मुकदमा रख के चला जाऊंगा। ये असल बोलती हुई किताबें, वो दिन गए जब कोई कहा करता था फला किताब में लिखा है, किताब आपके सामने है, जिसको यकीन ना आए दरस के बाद स्टेज पे आकर किताब खोल के रब की दी हुई बसीरत से पढ़ सकता है। सैयद साहब लिखते हैं अंग्रेजों के साथ जंग हो रही थी, कुछ लोग मारका बर्पा किए हुए थे, उनमें शाह फजलुर रहमान गंज मुरादाबादी भी थे, अचानक एक दिन मौलाना को देखा भागे जा रहे हैं और एक चौधरी का नाम लेके उसे पुकार रहे हैं जो अंग्रेज मुखालिफ पार्टी बागियों का सरबरा था, और उसे कह रहे हैं
अब लड़ने का फायदा नहीं है, अब लड़ने का फायदा नहीं है। मौली साहब क्यों? कहा मैं देख रहा हूं खीजर अलैहिस सलाम अंग्रेजों के साथ हैं, अहलुल हदीस की दावत को सुनकर बगैर दलील के आवाजें कसने वालों, ये हजरत साहब की किताब और वो कह रहे हैं अंग्रेजों से ना लड़ो, हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की आजादी की जंग करने वालों अंग्रेजों से आजादी के लिए जंग ना करो। क्यों? खिजर अलैहिस्सलाम अंग्रेजों की फौज में शामिल, अंग्रेजों की मदद कर रहे हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये तुम्हारा खिजर होगा जो अंग्रेजों की सपोर्ट कर रहा है, ये वो खिजर नहीं है, ये सूफियों का बनाया हुआ खिजर है। मजीद सुनिए, कहते हैं जब बगावत के अय्याम थे तो जब गंज मुरादाबादी की वीरान मस्जिद में मौलाना जाकर मुकीम हुए, इत्तफाकन उसी रास्ते पर मस्जिद के किनारे किनारे अंग्रेजी फौज का एक दस्ता जा रहा और मौलाना मस्जिद में खड़े हुए अंग्रेजी फौज के दस्ते को जाते हुए देख रहे, उनमें एक बाबा भी जा रहा था। ये मस्जिद से निकले, दौड़कर उसके पास गए और बाबा जी ने बाग दौड़ संभाली हुई, घोड़ा भी उनके हाथ में, उनसे बातें करके वापिस आ गए। मुरीद ने पूछा हजरत आप कहां गए थे? कहा तुम नहीं जानते जिससे मैं गुफ्तगू करके आया, ये खिजर अलैहिस्सलाम थे जो अंग्रेजों की मदद कर रहे थे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तुम खिजर अलैहिस्सलाम को भी अंग्रेजों का सपोर्टर बनाओ और फिर भी तुम्हारे ऊपर अंग्रेजों की पैदावार का लेबल न लगे और हम ला इलाहा इल्लल्लाह की खरी और सच्ची दावत को पेश करें, उनके दलाइल का जवाब ना देते हुए उससे मजबूर और बेबस होकर तुम अहलुल हदीस पे ताने लगा दो कि अंग्रेजों की पैदावार है। अब सोचिए अहले हदीसों को अंग्रेजों की पैदावार कहने वाले खुद अंग्रेजों के कितने बड़े वफादार हैं कि खिजर अलैहिस्सलाम के बारे में भी कौम को यह अकीदा दिया कि खिजर ने कुफार की मदद की मुसलमानों के खिलाफ। और याद कर लीजिए, जो कुफार की मदद करे मुसलमानों के खिलाफ उसका ये अमल उसको वादिये ईमान से निकालकर वादिये कुफर में दाखिल कर देता है। ये तज़किरतुर रशीद है हजरत रशीद अहमद गंगोही साहब की सवाने हयात, जिसको मौलाना मोहम्मद आशिक इलाही साहब ने लिखा, इदारा इस्लामियात अनारकली लाहौर ने इसको शाया किया। इसके पहले हिस्से पर सफा नंबर 74 और 75 पे है कि एक मरतबा ऐसा भी हुआ, इमाम रब्बानी अपने रफीक जानी मौलाना कासिम और तबीब रूहानी आला हजरत इमदादुल्ला मुहाजर मक्की और जामिन साहब, ये सारे हुमरा जा रहे थे, अचानक बंदूकचियों से मुकाबला हो गया, बागियों से जो अंग्रेजी फौज से लड़ रहे थे, वो बागी जो अंग्रेज के खिलाफ मैदान जिहाद में थे उनसे मुकाबला हो गया और ये दलेर जत्था मौलाना कासिम इमदादुल्ला मुहाजर मक्की मौलाना जामिन, ये दलेर जत्था उनके सामने अपनी सरकार के मुखालिफ बागियों के सामने पहाड़ की तरह अड़ गया। ये बड़े बड़े सरताज आपके सामने मैंने गिनवाए, इमदादुल्ला मुहाजर मक्की, कासिम ननौतवी, जामिन अली जलालाबादी, अंग्रेज सरकार अपनी सरकार के बागियों के सामने तलवारें लेकर खड़ा हो गया, पहाड़ की तरह जम गया और सरकार पर जान निसारी के लिए तैयार हो गया। हम कहते हैं लोगों, शीशे के घर में बैठकर पत्थर मारना आसान काम नहीं है, कभी अपने घर की और अपने मजहब की किताबों को तो देखा होता, अपने बड़ों की तारीख पे निगाह तो दौड़ाई होती, गैरों पे उंगलियां उठाने से पहले अपने आप को तो देखा होता कि तुम किस हाल में हो। अपने सरकार रहम दिल सरकार की दिफा के लिए खड़ा हो गया और फिर अल्लाह रे शुजात व जवां मर्दी, जिस होलनाक मंजर से शेर का पिता पानी हो जाए, वहां चंद फकीर तलवारें लिए जम्मे गफीर बंदूकचियों के सामने ऐसे जमे रहे गोया जमीन ने उनके पांव पकड़ लिए। हजरत जामिन अली जलालाबादी जेरे नाफ गोली खाकर शहीद हो गए।
माशाल्लाह ये कौन से मार्के में शहीद हुए? अंग्रेजों की मदद करते हुए, अंग्रेजों की हिफाजत करते हुए, अंग्रेजी सरकार पर जान निसारी, अपनी जान कुर्बान करते हुए शहीद हो गए। शहीद के लफ्ज को भी इन लोगों ने मजाक बना लिया है। कोई मरदूद मरे, कोई मुशरिक मरे, कोई बदअकीदा मरे, कोई जमहूरियत का दिलदादा जमहूरी कोशिशें करते हुए कुर्बान हो जाए, ये शहीद जमहूरियत है। एक यूनिवर्सिटी को देखने का इत्तफाक हुआ, उसकी मस्जिद के बाहर बोर्ड लगा हुआ था मस्जिद शोहदा। मैंने वहां के मकामी साथियों से पूछा ये मस्जिद शोहदा किन शहीदों के नाम पे है, तो उन्होंने बताया कि यूनिवर्सिटी का पिकनिक टूर था, वो दरियाए सतलुज की सैर के लिए गया, एक कश्ती में लड़के थे एक कश्ती में लड़कियां थी, वो दोनों अटकेलियां कर रहे एक दूसरे को कश्ती में दौराने सफर शरारते कर रहे, दोनों की कश्तियां भंवर में फंसी और एक कश्ती वाले उलट गए और सारे ही मर गए। उन शोहदा के नाम पर ये मस्जिद रखी गई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये शहीद ये छोटा लफ्ज नहीं है। और आप किसको शहीद कह रहे? जामन अली जलालाबादी जेरे नाव गोली खाकर शहीद हो गए। ये ला इलाहा इल्लल्लाह के लिए लड़े, ये ला इलाहा इल्लल्लाह को कायम और दायम रखने के लिए लड़े, ये तौहीद की मेहनत करते हुए लड़े, नहीं ये रहम दिल अंग्रेजी सरकार के बागियों से लड़ते हुए अंग्रेजों पे जान कुर्बान करते हुए शहीद हो गए। ये है उलमाए देवबंद की अंग्रेज दोस्ती की अजीम मिसाल। अहले हदीसों को अंग्रेजों की पैदावार कहने वालों, कमीनों से पूछें, अंग्रेजों के गुलाम से पूछें, अंग्रेजों की जुरियत और अंग्रेजों की औलाद से पूछें, इत्तेहाद और इत्तफाक पैदा करना है तो ये नाम निहाद जो मुबल्लिग हैं ईसाइयत के अंग्रेजियत के, इनको अपने महलों में भटकने ना दें, अपनी मस्जिदों के अंदर बोर्ड लगाएं कि इन मस्जिदों के अंदर अंग्रेजों के बच्चों को नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं है, निकाल कर फेंक दें, आएंगे नमाज पढ़ने के बहाने, फिर रफ्ता रफ्ता दोस्ती करेंगे हमारे भाइयों से, फिर उनके दिलों में फितना डालेंगे कि साहब तुम मोहम्मदी नमाज पढ़ोगे या हनफी नमाज पढ़ोगे, आएगा ना तो फितना डालेगा। मस्जिदों में बोर्ड लगा दें साफ, अंग्रेज की जुर्रियत नॉट अलाउड, अंग्रेज के बच्चे आने की इजाजत नहीं, महल्ले में ना लाएं, दुकानों में ना लाएं, बात करना चाहें वापस भेज दें। आंखें बंद कर हमने बुजुर्गों को माना है, अकाबिर को माना है, कुरान हदीस को माना है। तुम्हारे बड़े हजरत जामिन अली जलालाबादी अंग्रेजों की हिफाजत करते हुए, अंग्रेजों की मदद करते हुए, अंग्रेजों के खिलाफ वो मुजाहिदीन जिनको बागी कहा जाता था, उन बागियों से लड़ते हुए अंग्रेजों की मदद करते हुए गोली खाकर मरे, अंग्रेज की दोस्ती में इनका दिफा करते हुए लड़ते हुए उलमाए देवबंद के सरताज मौलाना कासिम नानोतवी ये भी लड़ रहे हैं। और अचानक एक गोली आई जो मौलाना नानोतवी को लगी, वो इनके दिमाग को चीरती हुई निकल गई, इनके सारे कपड़े खून से तर हो गए। लेकिन करामत देखिए, मैदान जिहाद की करामत, जो जिहाद अंग्रेजों की मदद के लिए हो रहा, बावजूद मौलाना नानोतवी के कपड़े खून से तर हो गए, लेकिन जब अमामा उतार के देखा तो जख्म का निशान भी नहीं था। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वो गोली बनाई इसलिए गई होगी कि खून निकाले लेकिन दिमाग ना फाड़े, इस किस्म की कोई नई ईजाद होगी, वरना गोली लगी हो खून निकला हो और जख्म ना हो, ये करामत भी आप ही को मुबारक हो। कनपट्टी पे गोली लगी, आला हजरत इमदादुल्ला मुहाजर मक्की दौड़ते हुए आए, लपक कर आए, जख्म पे हाथ रखा, फरमाया क्या हुआ? जो उनके हाथ की करामत देखिए, जख्म पे हाथ रखा, जो ही अमामा उतारा तो खून तो निकल रहा था लेकिन वहां पे कोई जख्म मौजूद नहीं था। तज़किरतुर रशीद सफा 75 जिल्द अव्वल। कुछ उलमाए देवबंद मौलाना रशीद अहमद गंगोही की गिरफ्तारी और 6 महीने की कैद को बड़ा बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं और ऐलान करते हैं, देखो कि हमारे उलमाए देवबंद अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हुए गिरफ्तार हुए। आइए इस हकीकत पे गौर करने के लिए इसी तज़किरतुर रशीद की तरफ लौटते हैं, सफा नंबर 76 है। इस पे लिखते हैं, जब बगावत और फसाद का किस्सा खत्म हुआ, रहम दिल हकूमत ने, रहम दिल अंग्रेज दोबारा गलबा पाकर बागियों की सरकों भी शुरू की, तो जिन बुजदिल मुफसिदों को सिवाय इसके कि अपनी रिहाई का चारा न था,
सच्ची झूठी तोहमतें और मुखबरी के पेशे से सरकारी खैरखा अपने आप को जाहिर करें। उन्होंने अपना रंग जमाया और इन गोशा नशी हजरात पर भी बगावत का इल्ज़ाम लगाया और ये मुखबरी की के थाने के फसाद में असल यही लोग शरीक हैं। तज़किरतुर रशीद सफ़ा 80 पर है कि रशीद अहमद गंगोही ने फरमाया, मैं जब अहले हदीसों को अंग्रेज़ों की कोई पैदावार कहे उसके सामने तज़किरतुर रशीद अनारकली दारा इस्लामियात की छपी हुई सफा नंबर 80 से यह हवाला खोल के पढ़िए, रशीद अहमद गंगोही साहब का ऐलान कि मैं हकीकत में सरकार का फर्माबरदार हूं, तो झूठे इल्जाम से मेरा कोई क्या बिगाड़ेगा। मैं अंग्रेजी सरकार का फर्माबरदार, मैं उनका खादिम, तुम झूठे इल्जाम लगाते हो मेरे पे लगाते रहो, और अगर मारा भी गया तो सरकार मालिक है, उसे इख्तियार है, जो चाहे करे। अंग्रेजी सरकार मेरी मालिक है, वो जो फैसला करेगी, अगर मुझे सजा देकर मार भी देगी तो उसको इख्तियार है, मैं इंतहाई फर्मा बरदार हूं अंग्रेजी सरकार का। दलाइल का जवाब दलाइल से दीजिए, दलाइल का जवाब तानों से, गालियों से, झूठे इल्जाम से न दीजिए कि आप शीशे के महल में बैठे हैं और पत्थर हमारे हाथ में भी है। हम ला इलाहा इल्लल्लाह की खरी दावत को पेश करते हैं, हम तौहीद के खरे अकीदे को पेश करते हैं, हम कब्रों की पूजा से मना करते हैं, इमाम परस्ती से मना करते हैं, पीर परस्ती से मना करते हैं, ऐसी अंधी तकलीद से मना करते हैं जिसमें कुरान और हदीस के दलाइल को भी इसलिए ठोकर मार दी जाए कि हमारे इमाम के कौल के खिलाफ है। जुर्रत है, इन दलाइल का जवाब दलाइल के मैदान में दीजिए, और अगर सिर्फ तानों से काम चलाना चाहोगे तो शीशा दिखाना हमें भी आता है। गंगोही साहब फरमाते हैं, मैं अंग्रेज सरकार का फरमाबरदार, वो मेरी मालिक, मार दे तब भी उसकी मर्जी है, ना मारे तब भी उसकी मर्जी है। इसी किताब तज़किरतुर रशीद के अंदर मौलाना आशिक इलाही बुजुर्गान देवबंद के खिलाफ मुखबरी पुलिस की तलाशी और उसकी नाकामी के वाकयात का जिक्र करके तबसरा क्या फरमाते हैं, सफा 79 पे लिखते हैं, हरचंद के ये हजरात बेगुनाह थे, इन पे इल्ज़ाम लगा था कि ये अंग्रेज़ों के बागी हैं, इन्होंने बगावत की है, और आशिक इलाही वो कह रहे हैं हर चंद उलमाए देवबंद बेगुनाह थे, बगावत के इल्ज़ाम से उनका कोई ताल्लुक नहीं था, मगर दुश्मनों की यावागोई ने इनको बागी, मुजरिम और सरकारी खतावार ठहरा रखा था, इसलिए गिरफ्तारी की तलाश थी, मगर अल्लाह ताला की हिफाजत उनके सर पर थी, इसलिए कोई आँच ना आई। ये जालिमों ने उन पर तोहमत लगाई कि ये बागी थे, इन्होंने अंग्रेज के खिलाफ बगावत की थी, हकीकत के अंदर वो अंग्रेजी सरकार के खिदमतगार थे, वो बागी ना थे। ये हजरात अपनी मेहरबान सरकार के दिली खैर खा थे और खैर खा साबित हुए, इनसे कोई ऐसा सबूत नहीं मिला कि इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की हो या उनके खिलाफ कोई मारका लड़ा हो या उनके खिलाफ कोई आवाज निकाली हो। किताब तुम्हारी है, राइटर तुम्हारे हैं, प्रेस तुम्हारा है, और आपको शीशा दिखा रही है, अहले हदीसों को ताने देने वालों, ये किरदार अहले हदीसों का नहीं, ये किरदार तुम्हारा है। मौलाना ममलूक अली के भतीजे उलमाए देवबंद के मशहूर बुजुर्ग मौलाना मोहम्मद अहसन नानोतवी के मुतालिक उनके सवाने हयात लिखने वाले अयूब कादरी अपनी किताब के सफा 50 पर लिखते हैं, 22 मई 1857 को नमाज जुमा के बाद मौलाना मोहम्मद अहसन ने बरेली की मस्जिद में मुसलमानों से खिताब किया और खिताब करने में कहने लगे कि इस अंग्रेज़ हुकूमत के खिलाफ बगावत करना खिलाफ कानून है, खिलाफ कानून है इनके खिलाफ हथियार उठाना, बगावत करना। अंग्रेजी हुकूमत की खिदमत की दावत कौन देता रहा, फरमा बरदारी की दावत कौन देता रहा, फरमा बरदारी कौन करता रहा, उनको अपनी जान का मालिक कौन करार देता रहा। किताबें आपके सामने बोल रही है, इस हकीकत से पर्दा उठा रही है। मौलाना ममलूक अली के साहबजादे दारुल उलूम देवबंद के पहले सदर मुदर्रिस मौलाना याकूब नानोतवी इन दिनों सहारनपुर में डिप्टी इंस्पेक्टर थे, इस ओहदे पर फाइज थे, हंगामों के वक्त आप घर पर ही थे, जब हंगामे ख़त्म हुए अपने काम पे तशरीफ़ ले गए, आपसे बरतानवी हकूमत के अफसरान इतने खुश थे कि आपकी बड़ी इज्जत और कदर किया करते थे। मुफ्ती अजीज़ुर रहमान
تذکرہ مشائخ دیوبند صفحہ 159 پر لکھتے ہیں، ایام بغاوت کی 6 مہینے کی تنخواہ آپ کو پیش کی گئی۔ کیوں پیش کی گئی؟ کہ آپ نے بغاوت میں اچھی آگ لگائی تھی۔ 6 مہینے کی ایڈوانس تنخواہ کیوں دی گئی؟ ان کے کردار کو دیکھ کر کہ یہ ہمارے سپورٹر رہے، فرما بردار رہے، جانثار رہے۔ 6 مہینے کی ایڈوانس تنخواہ پیش کی گئی، جس کو مولانا نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ جب میں نے کام نہیں کیا تو میں کیوں لوں۔ دارالعلوم دیوبند کے بارے میں سوانح قاسمی کے رائٹر قاری محمد طیب لکھتے ہیں، مدرسہ دیوبند کے ارکان کی اکثریت بزرگوں کی ایسی تھی جو قدیم یا جدید گورنمنٹ کے ملازم تھے، یا تو پینشن پر تھے یا موجودہ گورنمنٹ کے اندر بھی وہ ملازم تھے۔ اہل الحدیث قرآن و حدیث کی سچی دعوت کو، اہل السنہ قرآن و سنت کی سچی دعوت کو پیش کرنے والے۔ آپ کے اندر ہمت ہے، اہل السنہ کے دلائل کا جواب دیجئے۔ تانوں سے کام نہیں چلتا، گالیوں سے کام نہیں چلتا، اور اگر اس طرح کے تانے دو گے تو ہر دور کے اندر آپ کے اس اصلی چہرے کو عوام کے سامنے بے نقاب کیا جائے گا۔ آپ کی حسن کارکردگی سے متاثر ہو کر دہلی کالج کے وزیٹر مسٹر ٹامسن نے سفارش کی، 8 نومبر 1841 کو آپ کو صدر مدرس مقرر کیا گیا، اور 1842 میں آپ نے حج کے لیے درخواست دی۔ سرکار نے ازراہ مہربانی قدردانی 6 مہینے کی تنخواہ ایڈوانس آپ کی خدمت میں پیش کی۔ مولانا محمد احسن نانوتوی کی کتاب اس کے صفحہ 217 پر لکھا ہے، قیام مدرسہ کے چند سال بعد 31 جنوری 1857 کو گورنر نے اپنا خاص آدمی بھیجا کہ جاؤ دارالعلوم دیوبند کی رپورٹ لے کر آؤ، وہاں کی وزٹ کر کے آؤ، معائنے کے لیے بھیجا۔ اب یہ انگریز واپس آ کر برطانوی سرکار کو رپورٹ کیا پیش کر رہا ہے، لکھتا ہے یہ مدرسہ خلاف سرکار نہیں ہے، یہ مدرسہ خلاف سرکار نہیں بلکہ موافق سرکار اور معاون سرکار ہے، یہاں کے تعلیم یافتہ لوگ ایسے آزاد اور نیک چلن ہیں کہ ان کو ایک دوسرے سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، فکر کی ضرورت نہیں ہے، یہ مدرسہ، یہ چلنے والے، چلانے والے، یہاں سے تعلیم لے کر باہر نکلنے والے، ان کو ہمارے لیے وہ خطرے کا سبب نہیں ہے، بلکہ یہ ہماری مدد کرنے والے، ہمارا تعاون کرنے والے ہیں۔ مزید سننا چاہتے ہیں تو انگریز رائٹر کی کتاب ہمارے ہندوستانی مسلمان اٹھا کر دیکھیے، اس نے ان جماعتوں کا، ان افراد کی نشاندہی کی ہے جو انگریزوں کے خلاف بغاوت میں سرگرم رہے، اور بار بار وہ لکھتا ہے وہابی علماء، اہل صادق پور وہابی علماء، یہ وہ گروہ تھا جو انگریزوں کے سامنے سب سے بڑا دشمن تھا، یہ انگریزوں کے سامنے، یہ لفظ وہابی ایک لفظ ان کے لیے باغی ہونے کے لیے کافی تھا۔ وہ اپنی کتاب میں بارہا اس کا ذکر کرتا ہے، اور اگر اس کا ذکر، اس کی پوری کتاب میں کسی کا ذکر نہیں تو علماء دیوبند کی انگریز دشمنی کا کوئی ذکر نہیں، بلکہ مولانا محمد میاں اپنی کتاب علماء ہند کا شاندار ماضی اس کے صفحہ 249 پر مجبوراً یہ جملہ لکھتے ہیں کہ تاریخ کا ایک ادنا سا طالب علم جب تاریخ کے ورق گردانی کرتا ہے تو حیرانگی کی کوئی حد نہیں رہتی کہ وہ چھوٹے چھوٹے گمنام شہروں کے حالات و واقعات تو تاریخ میں پاتا ہے، لیکن مظفر نگر، سہارنپور، یہاں کے مجاہدین کا تاریخ میں کوئی تذکرہ نہیں ملتا۔ آپ کی تاریخ کیا ہے؟ ذرا اپنے بڑوں کی کتابوں کو کھولیے، آپ کے بڑوں کا کردار کیا ہے؟ ذرا اپنے بزرگوں کی لکھی ہوئی تحریروں کو خود پڑھیے، حقیقت آپ کے سامنے واضح ہو جائے گی۔ مولانا مناظر احسن گیلانی اپنی کتاب سوانح قاسمی، یہ اعتراف کرتے ہیں، مجبوراً یہ جملے کہتے ہیں کہ 1857 کی جنگ آزادی میں مولانا قاسم ننوتوی، ان کے دینی علمی رفقا جتنے بھی تھے ان میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں تھا، بلکہ جملہ سنیے، مولانا فسادیوں سے اور فسادوں سے دور رہا کرتے تھے۔ کون ہوا انگریز کی پیداوار؟ کون ہوا انگریز کا سپورٹر؟ کس نے انگریزی سرکار کے لیے قربانی دی؟ اور کون ان کے خلاف ہونے والی بغاوت کو
अलल ऐलान कहा करता था कि ये फसाद था, ये फसादी थे और हमें इस फसाद से दूर रहने का हुक्म हुआ है। आप उलमाए देवबंद की अंग्रेज दोस्ती का सबब सुनना चाहते हैं तो आइए अलामा हुसैन अहमद मदनी का इरशाद सुनिए। फरमाते हैं, असल बात यह है कि दारुल उलूम देवबंद के अरबाब एहतमाम के सामने दारुल उलूम की बका और तहफ्फुज सबसे बड़ा मसला था। जब अपनी बारी आई तो उस वक्त यह बहाना तराशा कि चूंकि हमने दारुल उलूम देवबंद को बचाना था इसलिए अंग्रेजों की मदद की गई और इसलिए अंग्रेजों की सपोर्ट की गई। आपके यहां एक मदरसा बचाने को हिकमत का नाम दिया जाता है, और अगर अंग्रेजों के साथ इस तरह के सलूक का कोई कलाम आपको मोहम्मद हुसैन बटालवी से या नवाब सदीकुल हसन से मिल जाए तो उस कलाम को उठाकर इतना उछालते हो कि पूरी जमात अहले हदीस को अंग्रेजों की पैदावार करार देते हो, और अपना मदरसा बचाने का जब मामला आता है तो अपनी पूरी अंग्रेज मोहब्बत को करार देते हो कि यह हिकमत थी। आपके नज़दीक मदरसा बचाना हिकमत था तो याद कर लीजिए, अंग्रेजी सरकार के यहाँ लफ्ज़ वहाबी बागी को कहा जाता था, इसलिए इन हजरात ने दरख्वास्त लिखकर और उनके औराक से वहाबी लफ्ज कटाकर अहले हदीस लफ्ज मंजूर करवाया ताकि पूरी जमात को उनके जुल्म और सितम की चक्की से बचाया जा सके। हकीकत हाल यह है कि अहले हदीस ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत देने वाले, तौहीद की दावत देने वाले, सहाबा के मनहज पर कायम रहते हुए इस मनहज को आम करने वाले, खालिस इस्लाम की तरफ अगर दावत देने की कोई जमात इस धरती पे मौजूद है वो अहले सुन्नत वल जमात हैं, वो अहलुल हदीस हैं, उनको सलफी कह लीजिए। ये वो लोग हैं जो सलफ सालहीन के मनहज को अपनाए हुए और उसी मनहज को लेकर दुनिया के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह की तहरीक को बर्पा किए हुए, हर तरह की मिलावट से पाक। हमारी दावत हर तरह की मिलावट से पाक, मिलावट कई तरह की होती है। एक दूध देने बेचने वाला दूध के अंदर घड़े का पानी मिला दे, ये भी मिलावट कर रहा है। एक दूध बेचने वाला नलके का पानी मिला दे, ये भी मिलावट कर रहा है। एक चलाक दूधी हो, गवाला चलाक हो, वो कहे जनाब ये बड़ा झूठा है, ये नलके का पानी मिलाता है, ये झूठा है, ये घड़े का पानी मिलाता है। मैं मिलाता तो हूं लेकिन जमजम मिलाता हूं। हम कहेंगे तू बड़ा फराडिया है, तू ये नलके और घड़े वाले से बड़ा फराडिया तू है कि जमजम के नाम पे पब्लिक को धोखा दे रहा है। हर किसी ने ला इलाहा इल्लल्लाह के पैगाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोड़ी हुई दावत में किसी ने किसी की मिलावट की, किसी ने किसी की मिलावट की। अहले हदीस अहले सुन्ना वो जमात है जो खालिस उस तहरीक को, उस दावत को, उस पैगाम को अपने सीनों में महफूज किए हुए और उसमें किसी किस्म की मिलावट को बर्दाश्त नहीं करते। लोगों याद रखो, हक एक है, हक कभी दो नहीं हुआ करते, हक कभी दो नहीं हुआ करते, हक एक, और वो एक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का पैगाम देने वाले वो जो सहाबा के मनहज पे ये पैगाम दे। ये दो नहीं हो सकते। ये बीमारी बड़ी आम हो गई, आप भी ठीक हैं, वो भी ठीक है, जिड़ा जिथे लगा ठीक ही लगा है, जो जहां लगा है ठीक लगा है। जब चोरी होती है FIR क्यों कटवाते हो, जब चोरी होती है पुलिस के पास क्यों जाते हो, जो जहां लगा है ठीक लगा है। चोर ने रोटी नहीं खानी, उसने पेट नहीं भरना, वो चोरी करता है, ठीक है। अगर ये मसला दुनिया के मारे में नहीं मानते तो फिर याद करो दीन इस्लाम वो हकीकत है कि यहां पे हक एक है, बाकी सब गलत। दो जमा दो चार, दो जमा दो पांच, दो जमा दो छ, चार वाला ठीक है, पांच वाला भी गलत है, छ वाला भी गलत है। और अगर कोई उस्ताद, कोई प्रोफेसर रियाजी का ये कहे दो जमा दो चार भी ठीक है, पांच भी ठीक है, छह भी ठीक है, इस प्रोफेसर साहब की छुट्टी हो जाएगी, बाकी सब गलत है, एक ठीक है। अरे सब गलत है, एक ठीक है, और वो एक वो है जो मुस्तफा अलैहि सलाम के रास्ते पर है, वो अहले सुन्ना है। अगर शिया ठीक है तो बरेलवी गलत है, अगर बरेलवी ठीक है तो देवबंदी गलत है, अगर देवबंदी ठीक है तो अहले हदीस गलत है, और अगर अहले हदीस ठीक है अहले सुन्ना ठीक है, बाकी सब गलत है। ये चू चू का मुरब्बा ना बनाओ, ये भी ठीक है, वो भी ठीक है, वो भी ठीक है, सब गलत है। जो कुरान और हदीस पे चलता है वो ठीक, जिसकी तस्दीक अल्लाह की कलाम
मुस्तफा के फरमान से हो जाए वो ठीक, और जो कुरान और सुन्नत से टकरा जाए वो ठीक नहीं है, वो गलत है। इस यकीन को अपने दिल में उतारिए। मेरे शेख, मेरे उस्ताद हाफिज अब्दुल्ला बहावलपुरी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए, उनके उस्ताद कादियानी थे। वो अपने उस्ताद को दावत देते रहते। एक दिन उनके उस्ताद ने कहा, अब्दुल्ला इस्तखारा कर लेते हैं, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह अगर अब्दुल्ला हक पर है तो मुझे भी तू इसके रास्ते पे चला दे। तू दुआ कर अल्लाह अगर मेरा उस्ताद कादियानी मज़हब पे हक पर है मुझे कादियानी बना दे। हाफिज़ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि मैंने कहा आज तो बड़े कमाल की बात हो गई, आज मसला समझ आ गया, बहुत अच्छी बात उस्ताद ने की। मैंने खुशी खुशी जाकर अपने वालिद साहब को हाफिज़ नूर मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह को कहा कि अब्बा जान, उस्ताद जी ने यह पैगाम दिया है कि यूँ करते हैं, इस्तखारा कर लेते हैं। कहा, मेरे अब्बू कहने लगे, बेटा सबसे खतरनाक तीर तेरे उस्ताद ने आज मारा है। कहा, मैं बड़ा हैरान, इसमें खतरनाकी वाली क्या बात है। कहा, उसने तेरे दिल में यह शक पैदा कर दिया, पता नहीं मैं ठीक हूं या ये ठीक है। यह शक का जरसीमा उसने तेरे दिल में उगा दिया, यह सबसे बड़ी खतरनाकी वाली बात है। हक قال الله وقال الرسول, उसके अलावा जितनी मिलावटें हैं वो बातिल हैं। हक सिर्फ एक हुआ करता है, दो हक नहीं हुआ करते, तीन हक नहीं हुआ करते। आज बहुत से लोग इस बीमारी का शिकार हो गए, ये भी ठीक है, वो भी ठीक है, इनके पीछे भी पढ़ लो, उनके पीछे भी पढ़ लो, हर किसी के पीछे हो जाती है। मैं कहता हूं अंधे ड्राइवर की टैक्सी में सवार होंगे, अगर टैक्सी का ड्राइवर अंधा हो उसकी गाड़ी में बैठोगे, अगर ये डर है कि ये अंधा है मरेगा और मारेगा, तो जो मुशरिक है, जो बदअकीदा है, जो बिदअती है और उसकी बिदअत उसे कुफर तक लेके जा रही है, ये ईमान का अंधा है, ये अकीदे का अंधा है, इसके पीछे ना पड़िए, इसकी अपनी नहीं हो रही, आपकी कहाँ होगी। आइए मैं बताता हूँ हक वाले कौन हैं। अगर एक अल्लाह को सजदा करने वालों को आप हक वाला जानते हो, फिर याद कर लो जो कब्रों पे सजदा करता है, जो कादरी को सजदा करता है, जो पीरों को सजदा करता है, वो बातिल है। मदद कहे, अगर ये हक वाला है तो या अली मदद कहने वाला, या रसूलल्लाह मदद कहने वाला बातिल है। अगर अल्लाह के लिए कुर्बानी करने वाला हक पर है तो फिर याद करें, कब्रों पे कुर्बानी करने वाले पीर शाह जमाल, कुकड़ घेंते पुत्र डे रतालाल, ये नारा लगाने वाले ये बातिल हैं, ये हक पर नहीं है।
अगर अल्लाह को मानने वाले, अल्लाह की तौहीद को समझने वाले हक पर हैं तो शिर्क करने वाले बातिल हैं। अगर बैतुल्लाह का तवाफ करने वाले हक पर हैं तो लाल शहबाज कलंदर की दरगाह का तवाफ करने वाले बातिल पर हैं। ये दोनों ठीक नहीं हो सकते। एक ठीक है जो बैतुल्लाह का तवाफ करे, या तो वो ठीक या जो लाल शहबाज की दरगाह का तवाफ करे वो ठीक। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये अकीदा रखने वाले हक पर हैं कि जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले रसूलुल्लाह खुलवाएंगे, अगर ये ठीक है तो पाक पतन के गद्दी नशीन के आने पे पाक पतन में जन्नती दरवाज़ा खुलवाने वाले बातिल पर हैं, वो ठीक नहीं है। हक वाले नहीं हो सकते, हक वाला एक दूसरे सब गलत, और हक वाला वो है जो मनहजे सहाबा पर जिंदा है। अगर अल्लाह से औलाद मांगने वाले ठीक हैं, आपका इमाम कहता है अल्लाह से मांगने वाले औलाद अपने बेटों का नाम अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान रखने वाले ठीक हैं, तो इब्न शाह के दरबार पे लकड़ी के उज़्व को अपने इस्तेमाल करके ये अकीदा रखने वाले बातिल पर हैं कि यहां से बाबे की करामत से औलाद हो जाती है। या तो अल्लाह से मांगने वाले ठीक या कब्रों से मांगने वाले ठीक। लोगों, यह मसला अमीन रफादैन का नहीं है, जिसको मर्जी इमाम बना लो, जिसको मर्जी अपना शेख बना लो, जिसको मर्जी अपनी जमात का कायद बना लो, जिसके पीछे मर्जी नमाज पढ़ लो। ये मसला अमीन रफादैन का नहीं, ये मसला ईमान का मसला है, अकीदे का मसला है, तौहीद का मसला है। अपने बाप के दुश्मन से मोहब्बत करने के लिए तैयार नहीं होते तो रब के साथ शिर्क करने वाले से मोहब्बत के लिए कैसे तैयार हो गए। अकीदा वहदतुल वजूद वो अकीदा है, शेख साले फौजान हाफिज़ाहुल्लाह फरमाते हैं, नसारा के कुफर से बड़ा कुफर, नसारा के कुफर से बड़ा कुफर वहदतुल वजूद का अकीदा रखना है। ये अकीदा अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब का भी, ये अकीदा उलमाए देवबंद का भी, ये अकीदा इमदादुल्ला महाजर मक्की का भी। अगर ये अकीदा रखने वाला बंदा ईमान की हालत पे नहीं है वो गलत है, तो ठीक वही होगा जो खालिक और मखलूक में फर्क करेगा। ये नहीं हो सकता एक इस अकीदे को कुफर कहे वो भी ठीक, और एक इस अकीदे को ईमान कहे और वो भी ठीक हो जाए। एक गिरोह कहे अल्लाह आलिमुल गैब है, और एक कहे नहीं अल्लाह के साथ साथ हमारे नबी, हमारे पीर, हमारे बाबे, उनको भी इल्मे गैब है। अगर अल्लाह को आलिमुल गैब मानने वाला ठीक है तो दूसरे को गलत माना जाएगा, उसको अपना इमाम नहीं बनाया जाएगा। दोनों ठीक नहीं हो सकते। जहां जहां उलमाए बरेली ने यह अकीदा रखा बुजुर्गों के इल्मे गैब का, वहीं उलमाए देवबंद ने भी यह अकीदा रखा। अशरफ अली थानवी साहब अरवाह सलासा में लिखते हैं कि उनके एक पीर के मुरीद के पास तावीज़ लेने आता था, औरतें आया करती थी, वो जब तावीज़ लेते साथ बता दिया करते थे तेरे घर में लड़की होगी, तेरे घर में लड़का होगा, और जो वो कहते थे वही होता था। तो अब्दुल्ला साहब से किसी ने कहा जो आप फरमाते हो वही होता है, क्या वजह है?
कहा मैं क्या करूं, बच्चा पूरी शक्ल के साथ मेरे सामने आ जाता है, मैं वे के दस देना मुंडा है कि कुड़ी है, मेरा क्या कसूर है, लड़का मेरे सामने आ जाता है, लड़की मेरे सामने आ जाती है। हम कहते हैं ये पुराना चलता फिरता अल्ट्रासाउंड, इन बेटों के नाम पे तावीज देने वालों से बचो, औलादे नरीना के नाम पे तावीज फरोशों से बचो। और अगर हमारी बातों पे यकीन नहीं तो चार दिन पहले पाकिस्तान एक्सप्रेस टीवी का 6 से 7 बजे का प्रोग्राम फ्रंट लाइन देख लीजिए, गुजरांवाले का पीर सलीम कादरी गिरफ्तार हुआ है, और ये जालिम मशहूर था गुजरांवाला में, औलादे नरीना जिसको नहीं होती पीर सलीम कादरी का तावीज ले ले उसको औलादे नरीना हो जाएगी। और ये इतना बड़ा मुजरिम, इतना बड़ा खबीस इंसान था, ये कहा करता था तावीज लेने जो आया करती थी कि मैं तावीज बनाकर तुम्हारी कमर के नीचे रखूंगा, फिर मेरी शक्ल में एक रूहानी बाबा आएगा, शक्ल मेरी होगी, मैं नहीं होगा, वो रूहानी बाबा आके वो रूहानी मंत्र करेगा और फिर आपके पेट में बेटा पैदा होगा, और वो एक चारपाई बड़ी उसने रखी हुई जिसका नाम रूहानी बिस्तर रखा हुआ, उस पर औरतों को लिटाता। एक्सप्रेस टीवी की वीडियो मेरे पास मौजूद है, 300 औरतों के साथ ये खबीस इंसान बदकारी कर चुका है। नूर की बरसात है और यहाँ से बेटे भी मिलेंगे और बांझपन भी दूर होगा। उसके बाद जो है वो एक तावीज बनाया करता था और तावीज को जो है वो खातून के पुश्त के नीचे रखता था, और हमने आपको अब तक ये इसलिए दिखाया क्योंकि ये इसमें कोई ऐसा नहीं, सिर्फ इन्होंने खातून ने पूरे कपड़े पहने हुए हैं और उसकी पुश्त के नीचे ये जाली पीर, इस तरह के हजारों जाली पीर पाकिस्तान में अभी भी तावीज रखते हैं। उसके बाद अल्लाह का नाम वो लेता था और आपने ये सुना खुदावंद ताला के नाम की आयात वो बोलता था और उसके बाद एक मकरूह फेल करता था। नहीं सर, मैं साल पहले से दम बंद कर दिया, पिछले रोजों का सारा मैंने बंद कर दिया था काम सारा। जी सर, हाँ सर, पता नहीं कितनी खवातीन को आपने अपनी जिंदगी का निशाना बताया, बताएं, हमारे पास 27 की मूवी है। बस सर जितनी आपके पास है यही आपने सर। इससे पहले भी कोई मीडिया आया क्या किया आपने? नहीं सर, पहले जब मेरा कार्ड गुम हुआ था मेमोरी कार्ड हमारे कार्ड आपका मिला, फिर बंदों ने उसने उनको 40,000 रुपया दिया है, उन्होंने पूरा डाटा ज़ाया कर दिया, उसी से पहले किसी ने फिर अपने पास रखा हुआ था जी, आज उसने फिर दोबारा आपके पास भेज दिए। आप मानते हैं आपसे गलती हुई, अल्लाह को अब रमज़ान शुरू हो गया है, आप समझते हैं अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं? जी सर, मैंने सर पिछले रोज़ों का मैं अल्लाह से माफ़ी मांग रहा हूँ। ये तावीज़ फरोश, ये दरगाहें आबाद करने वाले, ये मैं कहा करता था ये ईमान के भी डाकू हैं, ये इज्जत के भी डाकू हैं। और उस खबीस की खबासत कहाँ तक बड़ी हुई थी, उस जालिम ने रूहानी बिस्तर के कॉर्नर पर एक खुफिया कैमरा फिट किया हुआ था, औरतों के साथ बदकारी करके उसकी वीडियो भी बनाया करता था। औलाद देने वाला अल्लाह है, ये पीर ये बाबे ये तावीज फरोश ये मन के फरोश दुश्मन है ईमान के, दुश्मन है अकीदे के, दुश्मन है तौहीद के, इनके दामन से अपने आप को बचाइए। अहले शिर्क से अपने मफादात की खातिर दोस्ती का हाथ बढ़ाने वालों, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए इस पैगाम को समझो, हक एक है, हक को गलत मलत ना करो, चू चू का मुरब्बा ना बनाओ, हक एक बाकी सब बातिल। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को हुज्जत मानने वाले हक पर हैं तो नबी के फरमान को छोड़कर अपने ईमान की हर हर बात को हक पे मानने वाले गलत हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें ईमान पे कायम रखे, तौहीद पे कायम रखे, मौत दे तो इस हाल में दे, अल्लाह हमसे राज़ी हो, हम अपने अल्लाह से राज़ी हो। अकूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।
اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا